الحمد لله الحمد لله الذي ابدع الافلاك والارضين والصلاه والسلام على من كان نبيا وادم بين الماء والطين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا حبيبي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ حضرات محترم پچھلے ہفتے یہ بیان ہوا کہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَأَقِيمُ الصَّلَا وَاتُ الزَّكَا یعنی نماز قائم رکھو اور زکاة ادا کرو اور اس کے بعد ارشاد فرمایا وَمَا تُقَدِّمُ لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ اور اپنی جانوں کے لیے جو بھلائی آگے بھیجو گے تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ اسے اللہ کے یہاں پاؤ گے اس آیت کریمہ کی روشنی میں پچھلے ہفتے یہ بیان کیا گیا تھا کہ حضور تاج الفقہا خلیفہ تاج الشریعہ حضرت علامہ مولانا مفتی اختر حسین صاحب علیمی کی حوالے سے ہم نے یہ بیان کیا تھا کہ حضرت سے سوال ہوا تھا کہ آدمی اپنی زندگی میں تیجہ دسواں بیسواں چالیسواں کرنا چاہے تو کر سکتا ہے یا نہیں یہ بیان ہوا تھا پچھلے ہفتے کہ کوئی آدمی اپنی زندگی میں یہ سب کام کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے کیا حکم ہے تو حضرت کے پاس یہ سوال آیا تھا تو حضرت نے جب جواب دیا تو اسی آیت کریمہ کو دلیل بنایا تھا اور اس میں یہ جواب دیا تھا کہ انسان اپنی زندگی میں تیجہ دسواں بیسواں چالیسواں برسی بھی کر سکتا ہے اپنی زندگی میں اپنا تیجہ اپنا دسواں اپنا بیسواں چالیسواں کر سکتا ہے ایک ہوتا دعویٰ اور دلیل سوال ہوا کر سکتا ہے یا نہیں جواب ملا کر سکتا ہے یہ ہو گیا دعویٰ دلیل چاہیے کس دلیل سے یہ ثابت ہے کہ کر سکتا ہے انسان اپنی زندگی میں تو اس کے لئے دلیل حضرت نے یہی دیا تھا کہ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ اور اپنی جانوں کے لیے جو بھلائی آگے بھیجو گے اپنی جانوں کے لیے جو بھلائی آگے بھیجو گے صاف لفظوں میں اس میں ہے اپنی جانوں کے لیے جو بھلائی آگے بھیجو گے تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ تو اللہ کی نزدیک اس کو پاؤ گے بلکل صاف فرمایا اس میں اسی آیت کریمہ کو دلیل بنا کر کے حضرت نے جواب دیا تھا کہ انسان اپنی زندگی میں دسواں بیسواں چالیسواں کر سکتا ہے اس میں کوئی شرم گناہ نہیں ہے کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ کوئی ایسا کرے گا تو انشاءاللہ مرنے کے بعد اسے اس کا فائدہ ملے گا یہ وعدہ پروردگار ہے تجدوہو عند اللہ اللہ اسے اللہ کے یہاں پاؤ گے اور اس کے بعد آج جو پھر اس کے بعد ایک آیت کریمہ اور پڑھی تھی ہم نے کہ وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارًا کہ اہلِ کتاب نے کہا تھا کہ جنت میں یا تو صرف یہودی جائیں گے یا پھر نصارہ جائیں گے یعنی عیسائی اہلِ کتاب سے مراد جو کسی نبی کو
मानने का दावा करते हैं और उनके पास किताब का अहकाम थे, जैसे तौरात को मानने वाले अहले किताब, इंजील को मानने वाले अहले किताब, और जो किसी किताब को ना माने, किसी नबी को ना माने, उसे मुशरिक काफिर। तो अहले किताब से मुराद होता है जो किसी नबी को मानने का दावा करें और किसी किताब पर अमल करने का दावा करें, भले ही उसमें खल्त मल्त करके, गड़बड़ सड़बड़ करके, कुछ ना कुछ उल्टा सीधा करें, मगर दावा यह करें कि हम अल्लाह की नाजिल करदा किताब पर ही ईमान रखते हैं और उस पर अमल करते हैं। हालांकि राइट नहीं है, सही नहीं कर रहे हैं, वो सब गड़बड़ कर रहे हैं उस पर, मगर दावा है उनका। जैसे यहूदी आज भी कहते हैं कि हम आसमानी दीन को मानने वाले हैं, हम नबी को मानने वाले हैं, हम किताब को मानने वाले हैं, मगर क्या सही सही मान रहे हैं? हरगिज नहीं। पूरी इसकी सूरत बदल चुकी है। न हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उनके हक के साथ उन्होंने माना, न तौरात को उसके हक के साथ माना, दावा है। तो अहले किताब से मुराद जो किसी नबी को मानने का दावा करें। तो ये लोग बड़े, ये तो बारह हमने बयान किया कि लोगों की आदत थी कि बड़ी ढींगे माते और बोलते फिरते कि हम ही हैं सब कुछ, हम ही लोग हैं बड़े। वही उन्होंने मुसलमानों से कहा, क्या कहा? जन्नत में हरगिज़ कोई दाखिल नहीं हो सकता है, कोई जान नहीं जाएगा, मतलब हम ही जाएंगे बस, या तो यहूदी जाएंगे या फिर नसारा जाएंगे। बहुत बड़ा दावा है ना ये, मतलब उनको वो जो रद्द कर रहे हैं वो मुसलमानों का रद्द कर रहे थे, तुम जन्नत में जाओगे नहीं, हम ही लोग जाएंगे। तो अल्लाह ने ये साथ फरमाया, तिलका अमानियुहुम, ये उनकी ख्याल बंदियां हैं, ये उनकी ख्याल बंदियां हैं, यानी ये उनकी अपने सोच है, ये उनकी अपनी फिक्र है, हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। यहूदी जन्नत में जाएगा, मगर कौन? जो पूरी ईमानदारी दयानतदारी के साथ तालीम हजरत मूसा कलीमुल्लाह पर अमल करता रहा हो। ईसाई जन्नत में जाएगा, मगर वो जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की तालीबात पर अमल करता रहा वो जन्नत में जाएगा। ऐसा नहीं कि कोई ईसाई जन्नत में नहीं जाएगा, ऐसा नहीं। अपन जो कहते हैं कोई ईसाई जन्नत में नहीं जाएगा, उससे मुराद ये है, ये जो उल्टे सीधे हरकतों वाले ईसाई हैं, जैसे कह दिया जाए उम्मत मुस्तफ़ा, जन उम्मत मुस्तफ़ा में से ही बहुत से जहन्नम में जाएंगे, उम्मत मुस्तफ़ा जहन्नम में जाएगी, ये बोला जाता है आमतौर से, कोई हर्ज नहीं, उम्मत मुस्तफ़ा भी जहन्नम में जाएगी। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब वही है कि उम्मत मुस्तफ़ा में भी कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने हुजूर की तालीबात पर अमल नहीं किया, जहन्नम में जाएंगे वो। हर नबी की उम्मत में कुछ न कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने उनको उनके हक के साथ माना है, वो जन्नत में जाएंगे। तो यहूदी जाएंगे या नसरानी जाएंगे और कोई नहीं जाएगा। अल्लाह ने फरमाया ये उनकी ख्याल बंदियां हैं। और रब ने क्या फरमाया? कुल, महबूब इनसे कह दो, ये तुम्हारा दावा है, क्या हम ही जन्नत में जाएंगे? दलील लाओ, इन हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो अपने इस कौल पर तो दलील लाओ कि तुम्हारे अलावा कोई जन्नत में नहीं जाएगा। मतलब हुआ कि किसी को भी पछाड़ने के लिए सबसे आसान जुमला यह है, राइटिंग में लाओ। इस्लाम की बात की है, कानून की बात की है, आइन की बात की है आपने, तो ये हवाई नहीं चलेगी। मसले की बात की है, किसी को जलील करने के लिए आपने उल्टा सीधा मसला बयान कर दिया, नहीं चलेगा ऐसा। राइटिंग में दिखाओ आप, दलील लाओ आप, तभी हम मानेंगे। ये कोई नई बात नहीं है और ये इतनी पावरफुल बात है कि इसमें बड़े बड़े लोग सरेंडर हो जाया करते हैं। कभी उस्ताद ने भी ऐसी बात कह दी जो दलील ना दे सके और उनकी बात को किसी शागिर्द ने रद्द कर दिया, लेकिन दलील शागिर्द दे गया तो उस्ताद को भी मानना पड़ेगा कि नहीं, बात तेरी ही सही है। अब ये आगे जो आयत है,
उसी से मिलता जुलता जुमला, वकालत यहूद, यहूदी बोले लैसत नसारा आला शय, ईसाई कुछ है ही नहीं है। अब इन दोनों की खटपटी हो रही है। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजरान एक खास एरिया था, स्पेशल एरिया था ईसाइयों का, जैसे अभी ईरान है शियों का, वहां के ईसाई बड़े पढ़े लिखे, बड़े मान जान जानकार, बड़े आबिद जाहिद अपने मजहब के एतबार से। जब उन्होंने देखा कि यार कोई पैगंबर आए हैं, नबी आखिर जमा होने का दावा करते हैं, तो वो हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए। और हाजिर हुए, जब हाजिर हुए तो मदीने के यहूदियों को पता चल गया कि यार नजरान के ईसाई बानी इस्लाम के पास आए हुए हैं। तो वो यहूदी भी वहीं पहुंच गए, पहुंच गए कि यार ऐसा ना हो कि हमारी कोई बुराई वराई करें। ये नजरान के ईसाई और मदीने के यहूदी दोनों हुजूर की बारगाह में पहुंच गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंच गए। वो हुजूर से, हुजूर के से कुछ बात करते इससे पहले आपस में भिड़ गए दोनों, दोनों आपस में बहस व मुबाहसा दोनों का शुरू, क्योंकि कोई ईसाई यहूदी को कबूल नहीं करता, कोई ईसाई यहूदी को, यहूदी ईसाई को कबूल नहीं करता। दोनों में भिड़ंत हो गई तबीयत से, बहस व मुबाहसा हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हैं, दोनों में बहस हो गया। तो बहस में क्या कहा उन्होंने, कुरान ने उनकी बोली को यहां पर बयान फरमाया। उन्होंने बहस में क्या कहा, वकालत यहूद, यहूद बोले लैसत नसारा अला शई, नसरानी को कुछ नहीं है, ईसाई कोई वैल्यू ही नहीं, कोई है ही नहीं है, इनकार कर दिया इनका। उन्होंने उसका इनकार कर दिया। और अब जब यहूदी बोलेंगे कि नसरानी कुछ नहीं है, तो नसरानी क्या कहेगा, तुम अल्लाह के वली हो, क्या कहेगा बताइए। एक मौलाना साहब फोन में बात कर रहे थे किसी गैर मुकल्लिद से, गैर मुकल्लिद ने बात किया, मौलाना साहब भी बात करने लगे। अब मौलाना साहब बात करते करते गैर मुकल्लिद को उल्टा सीधा बोलने लगे, हम लोगों को जो तेवर होता है गुस्ताखान नबी के मुकाबले में, मौलाना साहब भी वैसे बोलने लगे, हालांकि मौलाना साहब को नहीं बोलना चाहिए था क्योंकि फ़ोन में टेपिंग चल रही है, हैं अब व्हाट्सएप में आ गया, बस में आ गया। तो जब आप उसको घामड़ कहोगे, बेवकूफ़ कहोगे, गधा कहोगे, तो वो आपको क्या कहेगा, क्या कहेगा आपको बताइए। अरे पीर साहब, पीर साहब कहेगा, मुहद्दिस आज़म कहेगा, क्या कहेगा वो, भैया आपने तो बोल दिया उसको, वो भी आपको पलट कर बोलने लगा उल्टा सीधा, और फिर वो इस चीज को उठाकर व्हाट्सएप में डाल दिया, फेसबुक में डाल दिया। इसलिए हमारे उस्ताद ग्रामी मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब हिंदुस्तान के जय्यद आलिमों में से, अभी हुजूर ताजो शरिया जिन पर नाज करते रहे, हुजूर ताजो शरिया से पूछा गया कि हुजूर आपके बाद हम किस आलिम पर एतबार करें, मसला पूछने के लिए किस आलिम पर भरोसा करें, उनके नाम बता दीजिए आप ताकि हम लोग उन पर भरोसा करें। तो हुजूर ताजो शरिया ने तीन नाम गिनाए, तीन नाम, एक तो मुहद्दिस कबीर अल्लामा ज़ियाउल मुस्तफ़ा हुजूर सदरुल शरिया बाहर शरीयत वालों के लड़के, और दूसरे मुफ्ती शमसुद्दीन बहरा, ये क्या नाम से घूसी के मुफ्ती शमसाद, अच्छे आलिम, बेहतरीन जय्यद आलिम है, और तीसरा मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब का नाम पेश किया। तीन बोला ये तीनों मोतबर हैं, इनमें से जिसके पास चले जाओ उनका जवाब मेरा ही जवाब होगा। इतने मुनाजरे में पहुंच जाए तो छक्के छोड़ा दें, मगर उसके बावजूद फोन में हजरत कभी इस किस्म की बात किसी से नहीं करते। सामने आके बात कीजिए, आपको किस मसले पर बात करना, बस। तो आप अगर किसी को उल्टा सीधा बोलोगे तो वो भी आपको पलट कर जवाब देगा, और अगर आप जवाब हजम करने के लिए तैयार है तो बोलिए। तो ये आपस में तो चल जाता है सब मामला, लेकिन अगर वो फेसबुक या व्हाट्सएप में डाल रहे हैं तो फिर हमको चाहिए कि हम ऐसी गुफ्तगू करें कि सामने वाला भी सुने तो कहे नहीं यार ये शाइस्तगी के साथ बात कर रहे हैं। यहूदी बोले ईसाई कुछ नहीं, ईसाइयों ने कहा
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. نصارى بولے, نصرانی بولے, یہودی کچھ نہیں. حضور سن رہے ہیں. وہم یتلون الکتاب, قرآن کہتا ہے کہ حالانکہ وہ دونوں کتاب پڑھتے ہیں. بات دیکھیے رب ذوالجلال کا انداز, دیکھیے اللہ تبارک تعالیٰ کیا فرمایا. وہم یتلون الکتاب, یہودی بھی صاحب کتاب ہیں اور ادھر آ جائیے, اور نصرانی بھی صاحب کتاب ہیں. یہودی توریت پڑھتے ہیں اور عیسائی کیا پڑھتے ہیں؟ انجیل پڑھتے ہیں. دونوں کتاب کی تلاوت کرتے ہیں, دونوں منظم من اللہ, اللہ کی طرف سے جو کتابیں نازل ہوئی ہیں وہ دونوں پڑھتے ہیں. اور کتنی حسد اور جلن ہے ان کو ایک دوسرے پر. توریت پڑھنے والا ایمانداری سے بات کرے, کیا اس میں عیسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں ہے؟ کیا توریت انجیل کی تائید نہیں کرتی, یا انجیل توریت کی تائید نہیں کرتی؟ جیسے قرآن پاک, قرآن اللہ کا کلام, قرآن پاک میں بتایا نا توریت ٹھیک کتاب ہے, انجیل بھی ٹھیک ہے, زبور بھی ٹھیک ہے, اس کے علاوہ بھی اور صحف نازل ہوئے ہیں, یہ قرآن نے تائید کی نا. تو آسمانی جتنی بھی کتابیں ہیں دوسرے کتابوں کی وہ تائید کرتی ہیں, اور وہ کتابیں بتاتی بھی ہیں کہ کون نبی تھے کون کیا تھے. اللہ نے فرمایا یہودی بھی جانتے ہیں عیسیٰ ابن مریم اللہ کے نبی ہیں, اور عیسائی بھی جانتے ہیں حضرت موسیٰ کلیم اللہ اللہ کے نبی ہے, اور یہ دونوں کتاب پڑھتے ہیں, دونوں کتابوں میں پڑھ کر کے دوسرے کی حقیقت جانتے ہیں. مگر ان کی حسد کا عالم دیکھو کہ بالکل کتابوں میں پڑھا ہے موجود ہے, اس کے باوجود کہہ رہے ہیں یہودی کوئی نہ کچھ نہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں عیسائی کچھ نہیں. حضور سن رہے ہیں ان کی باتیں. کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولہم, اسی طرح جاہلوں نے ان کی سی بات کہی. جاہلوں نے, اب یہاں یہ جو جملہ ہے یہاں پر مشرکین کفار کے لیے بیان کیا گیا کہ مشرکین کفار بھی یہی بولتے رہے, کون نبی کون کتاب کیا ہے, کچھ نہیں ہے, وہ بھی یہی کہتے رہے. تو مطلب انہوں نے کتاب پڑھ کر یہ بات کہی, اور انہوں نے کتاب نہ پڑھ کر بھی ویسے ہی بات کہی. تو جہالت میں یہ دونوں برابر ہوئے. اندر آ جائیے, جگہ ہے, اندر آ کے بیٹھتے ہیں پہلے. فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ, تو اللہ قیامت کے دن ان میں فیصلہ کر دے گا. فیما کانوا فیہ یختلفون, جس بات میں جھگڑ رہے ہیں, جس بات میں جھگڑ رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ قیامت میں کر دے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں سے فرمایا حیرت ہے تم پر, توریت پڑھے ہو تم توریت کے دعوے دار ہو, پھر بھی کہتے ہیں کوئی عیسیٰ علیہ السلام کا کچھ معاملہ ہی نہیں, اور تم انجیل پڑھے ہو تم کہتے ہو کہ موسیٰ کلیم اللہ کا کوئی معاملہ ہی نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو ڈانٹا. پھر سے ترجمہ سنیے, یہودی بولے نصرانی کچھ نہیں, نصرانی بولے یہودی کوئی نہیں. وہم یتلون الکتاب, حالانکہ یہ دونوں کتابیں پڑھتے ہیں. کذالک قال الذین لا یعلمون مثل قولہم, اسی طرح جاہلوں نے ان کی سی بات کہی. فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ, تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن کا فیصلہ فرما دے گا. اب جو آگے آئے تھے, ومن اظلم ممن منع مساجد اللہ, اور اس سے بڑھ کر ظالم کون جو اللہ کی مسجدوں کو روکے, ان یذکر فیہا اسمہ, کہ اس میں نام خدا لیا جائے. نام خدا لینے کے لیے جو مسجدوں سے اللہ کے بندوں کو روکے, اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں. قرآن پاک دلیل, ایک ایک لفظ اس کا دلیل ہے. ظالم تو بہت سے ہوتے ہیں, ظالم بہت سے ہوتے ہیں. باپ کو جس نے مار دیا وہ بھی ظالم, ماں کی جس نے توہین کر دی, کیونکہ ظلم کہتے ہیں وضع الشیء علی غیر محلہ,
यानी किसी चीज का उसका मकाम हटा करके उसे रखना, उस पर ये जुल्म है। जैसे जूता कहां पहना जाएगा, अब उसको हटा करके उसको सर में रख लेना, ये उस जूते के साथ जुल्म है। टोपी कहां पहनी जाएगी, सर में। अब ऐसे कोई पैर में रख दे तो ये टोपी के साथ जुल्म है। मां का जो मकाम है अगर उसकी खिलाफ वर्जी कोई करता है, जालिम। बाप की बेअदबी करता है, जालिम। और भी ऐसी कई चीजें, मगर सबसे बड़ा जालिम कौन, जो मस्जिदों से लोगों को रोक दे, काय के लिए, अल्लाह का जिक्र किया जाए। वसाफी खराब यहा, और उनकी वीरानी में कोशिश करे, रोके भी। और जब मस्जिद से जब आदमी को रोक दिया जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो मस्जिद को आबाद करना रब के नजदीक सबसे बड़ा काम, मस्जिद को वीरान करना सब रब के नजदीक बहुत बड़ा गलत काम। इसलिए जिस एरिया में, जिस जगहों में मस्जिदें आबाद हैं, लोग खुशहाल रहते हैं, और जिस जगहों की मस्जिदें वीरान है वो इतना परेशान है कि वही जानते हैं उनकी जिंदगी का आलम क्या है। यह आयत उस वक्त नाजिल हुई कि जब नसरानियों ने, ईसाइयों ने बैतुल मुकद्दस के यहूदियों पर, बनी इसराइल पर हमला कर दिया। बनी इसराइल उनके कब्जे में था, पहले यहूदियों के कब्जे में था बैतुल मुकद्दस, उस पर हमला कर दिया लोगों ने। इतना भयंकर हमला किया कि सबको काट पीट के बराबर कर दिया, औरतों को उठा ले गए, बच्चों को ले गए, बूढ़ों को कत्ल करके अलग कर दिया कि किसी काम के नहीं है। और बैतुल मुकद्दस जिसमें दो रकात नमाज पढ़ना 50,000 रकात के बराबर है, जो मुसलमानों का क़िबला अव्वल, नमाज फर्ज हो जाने के बाद मुसलमान 17 महीना तक जिसकी तरफ रुक करके नमाज पढ़ते रहे, जहां से मेरे मुस्तफ़ा मेराज में तशरीफ ले गए, तमाम सबसे ज्यादा अंबियाए किराम के मज़ारात जिस जगह पर हैं उसे कहते हैं बैतुल मुकद्दस, मस्जिद अक्सा। तो वहां हमला कर दिया, लोगों को काटपीट के बराबर कर दिया और मस्जिद को वीरान कर दिया। वहां पर अपने घोड़े बांधे, जानवर बांधे, लीद, पैखाना, गोबर सब मस्जिद के अंदर हुआ, मस्जिद बिल्कुल वीरान हो गई। और हजरत उमर फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने तक ईसाइयों के कब्जे में रही बैतुल मुकद्दस, और वही हाल था, घोड़े बनते रहे उनके, उसके अंदर नमाज आबाद क्या करेंगे, वो वीरान रही। फिर हजरत फारूक आजम का जब दौरे खिलाफत आया, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको कुव्वत अता फरमाई, आपने इस्लामी लश्कर पर वह हमला किया और बैतुल मुकद्दस को उन जालिमों से आजाद करवाया। वही कह रहे हैं, कह रहा अल्लाह तबारक व तआला, वमन अज़लमो मिम्मन मनअ मसाजिद अल्लाह, और उससे बढ़कर जालिम कौन कि अल्लाह की मस्जिदों को रोके उसमें नाम खुदा लिए जाने से, वसा फी खराबिहा, और उसकी वीरानी में कोशिश करे, उलाई का मा कान लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन, उनको ना पहुंचता था कि मस्जिदों में जाएं मगर डरते हुए। अल्लाह ने फरमाया उन्हें चाहिए था कि उस जगह जाते तो खौफ खुदा से लरसते हुए जाते, मगर जालिमों ने क्या हाल कर दिया। अल्लाह ने फरमाया लहुम फिक दुनिया खिज्यूं, उनके लिए दुनिया में रुसवाई है, वलहुम फिल आखिरत अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए आखिरत में बड़ा अजाब है। जिन्होंने मस्जिदों को वीरान कर डाला, मस्जिदों से लोगों को रोका, उनके लिए बड़ी खराबियां हैं। एक बात याद आ गई, इससे पहले जब हम पढ़ाते थे जगह पर तो बड़ी छेड़ाछाड़ी चल रही थी उन्हीं लोगों से, मतलब देवबंदी ख्यालात के लोगों से, उल्टा सीधा हुजूर गौसो ख्वाजा के बारे में लोगों ने बोला, खुल्लम खुल्ला वहाँ मुकाबला हुआ, बहसो मुबाहसा हुआ। और एक दिन ये आया कि मस्जिदों से कमेटी वालों ने उनको रोक दिया कि यह वही आएगा जो गौसो ख्वाजा को मानने वाला होगा, जो सलातो सलाम पढ़ने वाला होगा। आप लोगों का ये फितरत मिजाज नहीं है, आप लोग अपना अलग पहो कहीं, हमको कुछ लेना देना नहीं, हमारी मस्जिद में वही आएगा जो हम लोगों के साथ खड़े होकर के सलाम पढ़े, वगैरह वगैरह। रोक दिया, जबरदस्त तरीके से रोका, बाइकाट कर दिया, और उसके बाद उनको पुलिस प्रशासन के जरिए भी उनको रोक लगा दी गई। अब उनमें से एक जो था बड़ा
चालाक था, उसने एक फतवा आला हजरत के फतावा रजविया से निकाला, निकलवाया कहीं से, बड़े पके पकाए लोग थे वो, जिसमें सवाल था कि किसी मुसलमान को मस्जिद से रोकना कैसा है। आला हजरत ने जवाब दिया कि नाजायज है, हराम है। दलील आला हजरत ने यही दलील दी कुरान पाक की आयत कि उससे बड़ा जालिम कौन है जो मस्जिदों से लोगों को रोके जिक्र खुदा करने से। अब उसको आला हजरत का फतवा लिया उसने और उसके बाद फोटो कापी करा के बांट दिया मोहल्ले में और कहा कि देखो तुम लोगों ने हमको मस्जिद से भगाया है, तुम्हारे आला हजरत कह रहे हैं कि तुम लोग सबसे बड़े जालिम हो। लड़के बड़े परेशान, यार ये कहा हो गया यार, आला हजरत का फतवा ला के दिखा दिया इसने, हम लोगों ने यानी मस्जिद से रोक करके जब हमारे पास वो आया पूरी एरिया में वही हुई चले गए, हजरत आप साहब हम लोगों ने क्या किया क्या किया, हमने पर्चा लिया, फिर जुमा के दिन हम उस पर तकरीर किया, लोगों को समझाया। हमने कहा सवाल पर नोट करो हजरत, इसमें लिखा है कि किसी मुसलमान को, क्या लिखा है इसमें, किसी जुमले पर गौर कर, क्या लिखा, किसी मुसलमान को मस्जिद से रोकना कैसा है, किसी मुसलमान को। अबे हमने कहा तुमको मुसलमान ही जाना होता तो झगड़ा ही क्यों करते हम तुमसे, तुमको मुसलमान ही जाना होता तो झगड़ा ही नहीं होता, क्यों होता, जिनको मुसलमान जाना है हम लोगों ने सबने वो बैठे हुए मस्जिद के अंदर, मुसलमानों को यकीनन मस्जिदों से निकालना जुर्म अजीम है, मगर तुम मुस्तफा की शान में तौहीन करके क्या हो गए, खारिज ईमान हो गए। जब तुम खारिज ईमान हो गए तो तुम उस कैटेगरी में आ ही नहीं रहे हो कि मुसलमान हो। अगर हमने हमने सिर्फ इतना ही जवाब दिया, हमने अगर इनको मुसलमान ही जाना होता तो मस्जिद से निकालते नहीं, तब लोगों को समझ में आया कि बात तो सही। मैंने कहा बस इतना ही जवाब दो कि तुमको अगर हमने मुसलमान ही जाना होता तो मस्जिद से नहीं निकालते, जैसे हम लोग एक दूसरे को नहीं निकाल रहे हैं। तौबा करो, हुजूर के चाहने वाले बन जाओ, हुजूर के मोहब्बत करने वाले बन जाओ, हुजूर को आलिम गैब मानने वाले बन जाओ, जैसे हम पढ़ते हैं वैसे तुम भी पढ़ो। अल मुख्तसर, अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े और तुफैल हम और आप सबको तालीबात कुरान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और मसाजिद को आबाद रखने की तौफीक अता फरमाए। वलिल्लाहि अल-मशरिक़ु वल-मग़रिब, और पूरा पश्चिम अल्लाह ही का है, मशरिक़ु मग़रिब किसका है, अल्लाह ही का है। फ़अय्यनमा तुवल्लू फ़सम्म वजहुल्लाह, तो तुम जिधर मुंह करो उधर वजहुल्लाह, बेशक अल्लाह, इन्नल्लाह वासिउन अलीम, बेशक अल्लाह उसअत वाला इल्म वाला। सहाबे किराम एक सफर में तशरीफ ले गए, जंगल में थे, ऐसी जगह पर थे कि कोई किबला की सिब्त बताने वाला नहीं था। नमाज पढ़ ली, उन्होंने गौर किया कि किधर होगा किधर होगा, जिधर होगा उसी रुक के नमाज पढ़ लिया उन्होंने। और उसके बाद सुबह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब हाजिर हुए तो कैफियत बयान कर दी कि या रसूलुल्लाह ऐसा ऐसा मामला था, ऐसी जगह थे कि कोई किबला रुख बताने वाला नहीं था, तो हमारा दिल जिधर जमा हमने उधर नमाज पढ़ ली। अब क्या करें उस नमाज का, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा तो ये आयत नाजिल हुई, वलिल्लाहि अल-मशरिक वल-मग़रिब, मशरिक भी खुदा का है और मग़रिब भी खुदा का है। तो तुमने मतलब ये जवाब मिला कि तुमने अपने दिल से पूछा और दिल से पूछ कर तुम किसी एक समत पर एक जहत पर मुतवज्जे हुए हो, भले ही वो गलत दिशा हो गई हो मगर अपने दिल से पूछा तुमने और तुमने किबले को पता करने की मुकम्मल कोशिश की है, कोई बताने वाला नहीं तो तुमने अपने दिल से पूछा, इसलिए नमाज हो गई, कोई हर्ज नहीं। इससे ये मसला साबित होता है, ऐसी जगह पर अगर आप हैं जहां कोई किबला बताने वाला नहीं है परेशान मत होइए, नमाज नहीं छोड़ सकते आप, आप अपने दिल से पूछिए, दिल जिधर मुतमईन हो जाए वही आपके लिए किबला है और आप उसी तरफ रुक करके नमाज पढ़ेंगे।
समझ आया? हाँ। और नमाज पढ़ते पढ़ते आपका रुख हुआ, एक रकात में इधर रुख था, फर्स्ट में आपने पढ़ लिया, अब दूसरी रकात के लिए खड़े हुए तो लगा नहीं यार इधर को है, दिल की राय बदल रही है, घूम जाइए आप, दूसरी रकात इधर पढ़ लीजिए। तीसरी रकात के लिए खड़े हुए, आपकी राय बदल गई कि नहीं क़िबला इधर है यार, तो चूंकि दिल पर, दिल के फतवे पर अमल करने के लिए हुक्म है और दिल की फतवा बदलता जा रहा है, इसलिए आपका क़िबला भी बदलता जा रहा है। चौथे तरफ चौथी रकात पढ़ने के लिए जब खड़े हुए तो देखा गया नहीं यार क़िबला इधर है, उधर को घूम जाओ। घूमना आप पर जरूरी है, आपको घूमना, क्योंकि जब तक दिल मुतमैन था वो क़िबला था, दिल इधर मुतमैन हुआ इधर क़िबला हो गया, इधर मुतमैन हुआ इधर इधर उधर हो गया उधर, चार रकात चारों दिशा में पढ़ डाली और नमाज हो गई, चाय भी ठंडी हो गई। इस मसले को जहन में रखिए, है ना, नमाज छोड़ने की इजाजत, ये मोबाइल आज है ना यार, आज इसमें सब ये सब दिशा बता रहा ना, मेरे आका आलिम गैब हैं, आका जानते थे हमारा उम्मती कभी ना कभी फंसेगा, इसलिए अल्लाह और रसूल ने हमें पहले ही से सिस्टम बता दिया है, परेशान मत होना, नमाज छोड़ना नहीं, दिल से पूछ लेना, दिल जिधर फतवा दे दे वही को काबा क़िबला बना कर नमाज पढ़ लेना। तो ये हुक्म आज भी है, नमाज नहीं छोड़ सकते, ये बहाना नहीं चलेगा यार, कोई काबा बताने वाला नहीं रहा यार, ये बहानेबाजी नहीं चलेगी, नमाज पढ़ना पड़ेगा। और नमाज के बाद आपने सलाम फेरा और फिर कोई आया, अरे हजरत आपने इधर को नमाज पढ़ ली यार, हाँ नहीं काबला तो इधर है, अब उस बात पर अमल भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि दिल आपका मुफ्ती साहब था ना, और मुफ्ती की बात मानी जाती है, मुफ्ती का फतवा माना जाता, दिल हजरत दिल ने फतवा दे दिया, अब दूसरे वाले मुफ्ती साहब की बात वहाँ पर नहीं मानी जाएगी। नमाज आपकी हो गई, पलटाने की जरूरत नहीं है, और आप पढ़ रहे थे है ना, और पहली रकात चल रही थी, अभी कोई आ गया, अरे हजरत वहां कहां पढ़ रहे हो, इधर को क़िबला है, आपने उसकी बात पर अमल किया, नमाज टूट जाएगी, नमाज आपकी टूट जाएगी, या तो फिर तोड़ दो दोबारा पढ़ो, मतलब उसकी बात पर आपने अमल किया तो नमाज टूट गई, दोबारा ही पढ़ना पड़ेगा, या फिर आप तोड़ा ही दो वहां पर बिल्कुल जो आपका, लेकिन अगर आप तोड़ना आप अगर चाहें कि उसकी बात पर अमल कर लें तो इस्लाम की तरफ से ये इजाजत नहीं है, अगर आपने अमल किया नमाज टूट गई फिर से पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि खारिज नमाज, खारिज नमाज आदमी जो है नमाज में जो नहीं है उसका लुकमा लेने से भी नमाज टूट जाती है। आप नमाज पढ़ रहे हैं, जो आदमी नमाज में नहीं है उसने आपको कोई लुकमा दिया, आपने उसका लुकमा ले लिया, आपकी नमाज टूट गई, समझ में आया? इसीलिए हुक्म है कि इमाम साहब को अगर किसी ने गलत लुकमा दिया, इमाम साहब को किसी ने गलत लुकमा दिया तो गलत लुकमा देने की वजह से इसकी नमाज टूटी, पहले गलत लुकमा, नमाज में बोला ना, नमाज में बोलना नमाज को तोड़ देता है, नमाज में बोलने से नमाज टूट जाती है, ये बोला गलत बोला, जो जो सही नहीं था, जरूरत ही नहीं थी, शरीयत ने जिसकी इजाजत नहीं दी, ये बोला तो बोलने की वजह से इसकी नमाज टूट गई और ये हो गया नमाज से बाहर। अब इसने लुकमा दिया तो इमाम साहब ने इसकी बात को ले लिया, इमाम साहब ने खारिज नमाज आदमी का लुकमा लिया, सभी इमाम की भी नमाज गई, इमाम की गई तो सबनों की गई, बड़े बारीक मसले इमामत में, समझ में आया? बहरहाल नमाज पढ़िए पाबंदी के साथ, अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए, और सारे हल शरीयत ने हमें और आपको अता फरमा दिए हैं, मकसद है शरीयत मुस्तफ़ा का कि नमाज पढ़ो, फैसिलिटी हम देंगे, रियायतें हम देंगे, मगर तुम्हें नमाज पढ़ना पड़ेगा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।